थे सरप्राइज। देखो ये सरप्राइज है। दिखाओ फिर हमें क्या चीज है। तो ये थे खोली थी रेड वाली कार। इधर जल्दी जल्दी वीडियो बनाने की। वाह दोस्तों ये देखिए एक है ट्रक हमारे पास। ये देखिए कचरे वाला ट्रक हमारे ये थे हमें दिखा भी थे ना। नीचे करो नीचे ट्रेन ट्रेन दोस्तों। पहलवान तो कैसे आता है? लो ऐसे तो कुछ आता है। जो गाड़ियाँ आगे आई तो खेलने दे। देखो दोस्तों जो भी गाड़ियाँ आगे आई उन्हें ऐसे पकड़ के इस पूंछ से पकड़ के उठा दी हुई। ये देखे टूट गई। एक दोस्तों पुलिस कार। ये पुलिस कार। ये है हमारे पास जेसीबी। कलेन ये गणेश वाली बुलडोजर। पढ़ाई से दोस्तों बहुत बड़ा सा पढ़ाई से दोस्तों जल्दी आए। दोस्तों ये देखिए एक दूसरा डब्बा है। मुझे नहीं पता इसके अंदर गाड़ियाँ हो या एनिमल्स। ये देखिए दोस्तों है या दोस्तों मैं आपके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज लाया। तो ये थे हमारे पास। दोस्तों ये डब्बा खुल सकेगा। देखिए दोस्तों ये देखिए दोस्तों मछली पकड़ने वाली पिप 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 पिप। ये मछली पकड़ने वाली गैस है। उई आई लेट ताली पाई मछली पकड़ने वाली गैस। ना